पूर्ण लोक भयभीत झालेले एवढा लोकसंख्या असून पण पुर पूर्ण देशाला सावरण्याचा काम जो केलं आहे तो नरेंद्र मोदीच्या रूपाने आपल्याला केलेला आहे हे न विसरता आपण यावेळी पूर्णपणे सकाळपासून वीस तारीखला आपल्याला बळकट करण्यासाठी नरेंद्र मोदींना बळकट करण्यासाठी त्यांना पुन्हा एकदा तिसरी बा तिसरी बार पंतप्रधान करण्यासाठी आणि आपला खासदार माननीय केंद्रीय मंत्री कपिल पाटील यांना पण हायड्रिक करण्यासाठी आपण पूर्ण बीजेपीला मतदान करा ही नम्र विनंती यांचा संगम असलेलं असे आपले आमदार असरजूक आमदार इतकाच वर्ष संपूर्ण भिवंडीच्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांना प्रोत्साहन देणारे हे कुठेतरी त्यानंतर आपले काही जास्त एकदा सर्वांनी आहे आपण या बाजूने खोळीला जातो त्या खोळीचाही एक नवीन बनवलाय तोही आपल्या सन्मान्य आमदार श्री महेजी चौगुले साहेबांनी केले तसंच आपण पुढे गेलो खाडी पारला जातो खाडी पार्क जो मोठा ब्रिज आहे एवढा मोठा ब्रिज आजपर्यंत झाला नव्हता हो तो बी आमदार महेश चौगुले साहेबांनी केलेला आहे असे अनेक रस्ते या भिवडी शहरामध्ये महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री श्री एकनाथी शिंदे साहेब यांच्या एम एम डी माध्यमातून आणि केंद्र सरकारच्या माध्यमातून या भिवडी शहरामध्ये श्री चौगुले आहेत आमचे जिल्हा प्रमुख श्री सुभाष महाडे साहेब आहेत मंच अंग साहेब आहेत बड़े लोगों ने नीति आने लिया है जोरपास सुबह पांच को नीति मध्य माननीय एक मुख्यमंत्री है तो अपने ली है मोदी जी का और भिवंडी में आप भी देखते है सब रोड इससे से पहले रोड सीमेंट के थे क्या इससे पहले ब्रिज बने थे क्या इतना पांच ब्रिज की बात कर रहा हूँ दो पास हुए आने वाले पंद्रह एक महीने में काम चालू हो जाएगा जो एक अभी इधर की गाड़ी मजर पट्टी का है ये कोनी का है ये खाड़ी पार का है एक अभी नया ब्रिज पास हो रहा है जावेद दलवी से लेके गाड़ी पार तक जावेद दिल्ली के घर के इधर से एक काटाई से लेके कारोली तक तो हो रहा है क्या लोग पब्लिक उधर से अंजूर फाटा चली जाए तो एक अच्छा ये हो रहा है और उधर एक अपन का कर रहे हैं उधर एक नया रेलवे ब्रिज के ऊपर अंजूर लाइन क्रॉसिंग हाँ तो एक अच्छा काम और क्या और सब रोड भी सीमेंट के हो रहे हैं तो क्या विकास और विकास के बेस पे ही काम करेंगे ना तो वो भी हो जाएगा अभी उधर आप जाके देख लो उधर बहुत बड़ा काम चालू है रेलवे की ट्रैक बढ़ाने का तो ट्रैक बढ़ जाएगा तो वो भी हो जाएगा काम बंद नहीं है ऐसा ऐसा सब काम मैं बोलता ना वो लग रहा है क्या वो काम जल्द से जल्द होएगा सर अपने को धर्म विरम छोड़े विकास के नाम पे वोट दो और जो अच्छा उम्मीदवार है जो अच्छे जो नेता है अब अभी मोदी जी उनको चुना के चलाओ सर एजुकेशन देखो एजुकेशन तो आज अच्छा बढ़ रहा है अच्छे कॉलेज आ रहे हैं भिवंडी में भी लॉक तीन चार कॉलेज आ गए एक अच्छा गौरव और हेल्थ के बारे में बोले अभी तो हमने ओपनिंग किया सासठ करोड़ की बिल्डिंग बना रहे नहीं दो बेड के हॉस्पिटल बना रहे तो काम तो कर रहे हैं लोगों का भी बोलना है तो बोल रहे हैं अभी क्या है देखो विरोधक है विरोधक बोलेगा नहीं तो उसका भी कैसे रोटी ये रोटी सेकेगी वो भी रोटी अपनी सेक रहे आने वाले 20 तारीख को ज़्यादा से ज़्यादा रोड पे उतर के वोटिंग करें ज़्यादा से ज़्यादा हमारे उम्मीदवार मोदी जी के लिए कपिल पाटिल के लिए वोट करें इतनी जी आ रहे हैं मोदी जी अपना जो काम किया है सरकार को मिलना है लोगों को नहीं तो लोग बोलेंगे हमको मिलने भी नहीं मोदी जी आए इसके लिए मोदी जी आ रहे हैं सबके लिए हुई है लिए। लिए और एक बहुत अच्छा बढ़िया सा आयोजन हमारे कृष्णा जी ने किया है सारे लोग कपिल पाटिल के कपिल पाटिल के लिए मेहनत कर रहे और बहुत अच्छे वोटर से कपिल पाटिल जी को चुन के लाएंगे कपिल पाटिल को हराएंगे विरोध कपिल पाटिल को हराने की किसी की हिम्मत नहीं है और उसके अंदर मैं दूसरी बात यह भी कहना चाहता हूँ कि परसों के दिन जितेंद्र आवाड साहब इधर आए और उन्होंने कहा कि हम लोग भिवंडी को मुमरा बनाएंगे अरे मुमरा जैसे गुनेगार शहर गुनेगार इलाके को इस भिवंडी को बनाना चाहते हैं क्या वो मैं भिवंडी के मुसलमान भाइयों से भी बोलना चाहता हूँ कि आप क्या मुमरा के जैसे यहाँ पे रहना चाहते हो क्या आपके ऊपर सब लोगों का विश्वास है यहाँ भिवंडी भाईचारे के साथ रहता है बयानों के अंदर सब तरफ आ, क्या बोलते न दंगल या ये हुआ लेकिन भिवंडी समाज समड़ा और भिवंडी का नाम पूरे देश में रोशन हुआ इसका विचार इस भिवंडी का मुसलमान करेगा क्या बुमरा बनाने की कोशिश करेगा तो ऐसे ऐसे आदमी को आप हद से बाहर करो और उसके विचारों को मत रखो और जो पहले से अपना भाईचारे का जो संबंध है वो रखो और कमल के ऊपर वोट जो ऐसा मैं मेरे मुसलमान भाइयों को भी कहूँ और कपिल सिंह पाटिल साहब जो काम किए आज तक कोई खासदार ने काम नहीं किया और बीजेपी सरकार ने जो किया है कोई दूसरे खासदार आमदार ने किया नहीं अभी तक सत्तर साल जो कपिल पाटिल साहब महेश चौगुले के नेतृत्व में बीजेपी का गवर्नमेंट के थ्रू काम हुआ है भिवंडी का हुनर जो आज अपन खड़े कॉन्क्रीट रोड का, का काम मेट्रो का, का काम कई ब्रिज का काम जो बीजेपी सरकार के माध्यम से हुआ है उसको कोई बोल ही नहीं सकता काम नहीं हुआ भिवंडी की जनता भिवंडी की जनता को मैं नमस्कार करके ये करना कहना चाहता हूँ कि आने वाले 20 तारीख को सभी अपने घर से निकले ज़्यादा से ज़्यादा एक रिकॉर्ड मतदान बीजेपी को भिवंडी से होना चाहिए मैं गुजारिश करता हूँ कि आने वाले 20 तारीख को सुबह सात बजे से ले आने शाम को छः बजे तक अपना पूरा घर वालों का बाहर वालों का गली का दोस्तों का सभी का मतदान बीजेपी को होना चाहिए कमल के पुल, पुल, कमल के बटन के ऊपर बटन दबा के मतदान करना चाहिए